फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। सो मैं हूँ आपकी फेवरेट कस्टमर। वेलकम टू माय चैनल। सो मैं हूँ आपकी प्यारी अर्चिका। वेलकम टू माय चैनल। सो आज मैं आई हूँ अपने नानी हाउस में और वहाँ पे मेरी मासी आई है, मेरे भैया आए हैं और उनको लेके मैं चल पड़ी एक छोटी सी ट्रिप। यहाँ पे उगाया है गेहूँ। ये गेहूं के बड़े बड़े खेत हैं क्योंकि अभी गेहूं का सीजन है तो गेहूं उगाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये बन चुका है हमारा एक प्यारा सा सुंदर रोड जिस पे हम अभी वॉक कर रहे हैं। नीचे बहुत प्यारा है, ये देखिए शाम होने वाली है और अगर आप कहीं भी जाए शाम को तो बहुत प्यारा लगता है। सो फ्रेंड्स, पीछे चली है मेरी फैमिली, ये मेरी नानी और पीछे मेरी छोटी सिस्टर और मेरी मासी और आगे चला है मेरे भैया। हेलो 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 गुड बेबी। सो फ्रेंड्स, ये रही मेरी काली वाली नानी। इनका इसका ऑपरेशन हुआ है ना, इसलिए ओके मिलवाती हूँ आपको अपने भैया से। हेलो फ्रेंड्स। ओह, सो फिर से आ गए टॉल टॉल बैम्बू ट्री और यहाँ पे ये बह रहा है झरना। ये था मेरा एक लोहड़ी स्पेशल वीडियो। सो लोहड़ी की हमने लोहड़ी गाई थी तो उन सब से मुझे मिले 120 रुपीज। सो उन सब की खुशियों के लिए मैं आ गई एक वॉक पे। सो मैं आपको दिखाती हूँ अपना नेचर। ये देखिए यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल। अभी हम वापस घर जा रहे हैं क्योंकि अंधेरा होने वाला है। फॉर नाउ बाय बाय फ्रेंड्स।